आज मेरी छोटी सी चुटकी बहन ने चैलेंज दिया था कि दीदी 50 रुपीज में केक बना के बताओ। तो देखो यार, चैलेंज एक्सेप्ट कर दिया और बना दिया। अब मैं बताती हूँ कि बनाया कैसा। 200 ग्राम मैदा 8 रुपए का, 50 ग्राम शुगर 2 रुपए का, 150 ml दूध 8 रुपए का, 2 रुपए का बेकिंग सोडा और थोड़ा माहौल रंगीन करने मैंने थोड़ा कलर भी ऐड कर लिया। भाई जिंदगी में ना सबकी ब्लैक एंड व्हाइट चल रही है, तो चलो यार आप भी अपनी जिंदगी में थोड़े कलर्स ऐड करो। तो सारी चीजें एक साथ मिक्स करने के बाद अब मैंने क्या क्या बताया, मतलब मेरे पास ना बेकिंग मोल्ड है। अगर आपके पास नहीं है तो डेगची होती है ना जिसमें दूध वूध गर्म करते हैं, वो ले लो भाई। उसमें ना तेल और बटर पेपर लगा दो और हमारा जो बैटर बना था पूरा ट्रांसफर कर दो। अब आप बोलते हो दीदी हमारे पास तो ओवन नहीं है, हम कैसे बनाए? तो देखो यार, आपके लिए है ये जुगाड़ू तरीका। एक डेगची ले लो, स्टैंड रख लो और जो हमने बैटर बनाया था वो रख दो और बस इसको ना गैस पे 30 to 50 मिनट्स रख देना, हमारा केक रेडी हो जाता है। डेकोरेशन के लिए मैंने लिया 150